अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है, दुआ है खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो सबसे पहले हम अल्लाह का नाम लेंगे और अपनी रेसिपी का आगाज़ करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद शरीफ पढ़ के हमेशा खाना बनाया करें, बहुत ज़्यादा बरकत का सबब है। आज हम जो रेसिपी लेकर आए हैं उसका नाम है पॉपकॉर्न चिकन। स्नैक रेसिपी है, दावतों में एज अ स्नैक, एज अ स्टार्टर यूज़ होती है। बच्चों के बहुत फेवरेट और बहुत ही फेमस रेसिपी है। और आज हम बहुत ही मज़े की यानी डिफरेंट रेसिपी लेकर आए हैं। वैसे तो पॉपकॉर्न चिकन की जो ऑथेंटिक रेसिपी उसमें बहुत ही फ्यू इंग्रेडिएंट्स डलते हैं, लेकिन हम क्योंकि एशियन स्टाइल से बनाएंगे तो उसमें थोड़ी सी स्पाइस भी हम ऐड करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए होगी, हमने यहाँ पर लिया है 2 ब्रेस्ट लिए हैं चिकन के, जिसको हमने क्यूब्स के अंदर काट लिया है। यहाँ पर हमने लिया है ड्राई अनियन पाउडर, पेपरिका, दक्कनी मिर्च जिसे वाइट पेपरिकॉर्न पाउडर भी कहते हैं, अजीनोमोटो या नमक आपकी मर्ज़ी, काली मिर्च और गार्लिक पाउडर, दूध है, चिली सॉस है और नींबू का रस है। ये कुछ चीज़ें मैरिनेशन में जाएंगी और कुछ इसकी कोटिंग के अंदर जाएंगी। कोटिंग के लिए हमने लिया है मैदा, कॉर्नफ्लावर और कुछ हमने यहाँ पर हर्ब्स लिए हैं जिसमें रोज़मेरी, थाइम और ऑरिगानो है। ठीक है, अब सबसे पहले हम इसकी मैरिनेशन करेंगे। मैरिनेशन के लिए हमें सबसे पहले इसके अंदर मिलाना है दूध। या हमने तकरीबन 1 प्याली दूध लिया है 2 ब्रेस्ट के अंदर। इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे लीमू का रस। यहाँ पर हमने तकरीबन 2 टेबलस्पून लीमू का रस लिया है और इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये होगा क्या कि दूध में लीमू डालने से ये दूध फट जाएगा और ये बन जाएगा बटर मिल्क। ठीक है, तो इस बटर मिल्क के अंदर हमने चिकन को तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। अब इस बटर चिकन के जो मैरिनेट हमने बनाया था इसको हो गए हैं 10 मिनट और अब हमने इसमें मिलाना है चिली सॉस। ये स्वीट एंड चिली सॉस भी आप ले सकते हैं, कोई सी भी चिली सॉस ले सकते हैं। मैंने मैगी की चिली सॉस ली है, बहुत अच्छा इसका टेस्ट होता है और बहुत अच्छा इसका फ्लेवर भी आता है। ठीक है, अब इस चिली सॉस को हमने इसमें मिला लेना है बहुत अच्छे से। अब इसके अंदर हम डालेंगे तकरीबन 1 टीस्पून गार्लिक पाउडर और थोड़ा सा गार्लिक पाउडर हम बचा लेंगे क्योंकि हमें थोड़ा सा गार्लिक पाउडर जो है कोटिंग के अंदर भी चाहिए। 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून अजीनोमोटो, 1 टीस्पून सफ़ेद दक्कनी मिर्च और 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर और 1 टीस्पून ही अनियन पाउडर। और हम इसको बहुत अच्छे से मैरिनेट करेंगे और इस मैरिनेशन को हम रख देंगे तकरीबन 2 से 3 घंटे के लिए। ठीक है, ताकि सारा जो अरोमा है, जूस जो है वो चिकन के अंदर अच्छे से जज्ब हो जाए। ठीक, और ये हम रख देंगे मैरिनेशन के लिए। यहाँ पे हम कोटिंग के लिए तैयारी करते हैं। कोटिंग के लिए हमें चाहिए होगा, जो हमने मैदा लिया था वो मैदा तकरीबन हमने लिया है 1.5 कप मैदा। ठीक है, 1.5 कप मैदे के अंदर आप डालेंगे आधा कप कॉर्नफ्लावर। ठीक है,
और इस कॉर्नफ्लावर के अंदर अब आप डालेंगे ये जो हर्ब्स हमने लिए थे। अच्छा, इसमें मैंने 2 चीज़ें और ऐड करी थी। इसमें एक तो वो रिमेनिंग गार्लिक पाउडर था, फिर दूसरा मैंने इसमें नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च भी ऐड किया। तो ये वाला सारा जो है कोटिंग पे चला जाएगा हमारा अमेज़ा। ठीक, अब हमने करना ये है कि हमने इसको छान लेना है। ये करने से ये होता है कि मोटा मोटा सारा छन्नी में रह जाता है और जो फ्लेवर है ना वो छन के नीचे चला जाएगा। ठीक है ना, और कोटिंग में मुंह में भी नहीं आएगा। तो और जो एयर आ जाती है ना उससे कोटिंग बहुत अच्छी होती है। ये हमारा कोटिंग का जो अमेज़ा है वो बिल्कुल रेडी है। अच्छा, यहाँ पर हमारी मैरिनेशन को टाइम हो गया है तकरीबन 1 घंटा, लेकिन हम इसको 1 घंटा और रखेंगे। लेकिन हमने अब करना ये है कि इस कोटिंग के जो मैरिनेशन हमने की हुई है इसके अंदर हम मिलाने वाले हैं 1 अंडा। ठीक है, अंडा हमने फेंट के एक अंडा हम मिलाएंगे बहुत अच्छे से फेंट के, और फिर इसको 1 और घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। ठीक है, इसको हम कर लेते हैं मिक्स अच्छे से अंडे के अंदर, ताकि ये जो मसाला है वो अंडे की कोटिंग में भी लग जाए। बहुत ही टेम्पटिंग बनती हैं और बहुत अरोमा उसमें होता है, डिलीशियस होती हैं। आप बनाएंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा और मुझे बना के ज़रूर कमेंट्स में बताइए। यहाँ पर हमारी चिकन बहुत अच्छे से मैरिनेट हो गई है और हम कोटिंग करने जा रहे हैं, जो कि 2 तरीक़े से होती है। आप चाहें तो डायरेक्ट इसका एक पीस मैरिनेटेड वाला उठाइए और इसको कोटिंग के अंदर डालिए, अच्छे से इसको टैप कीजिए और इसको रेस्ट के लिए यहाँ रख दीजिए। अब जब तक ये रेस्ट होता है तब तक 2-3 पीस और कर लेते हैं। हमारा तेल हमने रख दिया था गरम होने के लिए और वो गरम हो रहा है। आपने इसको इस तरह से कोट किया और यहाँ पर रख दिया। यहाँ पे हमारा तेल भी गरम हो चुका है और जो चिकन हमने कोटिंग करके रखी थी वो भी अब रेडी है अल्हम्दुलिल्लाह। अब हमने रखा क्यों था, उसकी 2 वजह है। एक तो कोटिंग इसकी अलग नहीं होगी, क्योंकि जब आप गीले में से कोटिंग करके फ़ौरन डाल देते हैं तो चिकन अलग हो जाती है और कोटिंग अलग हो जाती है। तो जब आप कोटिंग करके थोड़ा सा रेस्ट देते हैं तो उसमें कोटिंग जो है वो जाके चिपक जाती है अच्छे से, और इसको दोबारा फिर जब वो कोटिंग हो जाती है फिर हम इसको दोबारा से इसमें कोट करते हैं और बिस्मिल्लाह डाल देते हैं। इस वक्त जो है टेम्परेचर नॉर्मल हो चुका है, मीडियम हीट है। ये देखिए ये हो गया। अब हमने इसको दोबारा कोट किया और डाल दिया। ये बहुत क्रिस्पी भी बनेगा और कोटिंग भी इसकी अलग नहीं होगी। तो रेस्ट देने से ये आपका एक हो जाता है।
हम फ्राई करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए नाज़रीन, गर्मा गर्म चिकन पॉपकॉर्न या पॉपकॉर्न चिकन आपके लिए रेडी है। क्रिस्पी, यमी, डिलिशियस। हमने फ्राई करके इसको निकाल लिया था और अब हम आपको खा के भी बताएंगे। देखा कितनी ज़बरदस्त क्रिस्पी चिकन है। बनाइएगा, बताइएगा कैसी लगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखना मत भूलिएगा, क्योंकि रेसिपी के सारे इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी उसी में लिखी होती है। बनाइए, खिलाइए अपने प्यारों को, दुआ में याद रखिएगा। बहुत जल्द हाजिर होंगी एक न्यू रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।